भाई लोगों ये सिर्फ क्रिंज वीडियो बनाते हैं और कुछ भी नहीं। दिखा रहे हो किसी गरीब बच्चे का ऐसा मजाक उड़ाते हो। किसी गरीब बच्चे को कुछ दे नहीं सकते तो उसको मारने का भी तुम्हें कोई हक नहीं। और आज के बाद मैं तुम्हारी दुकान पे कभी नहीं आऊंगा। ले बेटा ये पैसे रख और अपने लिए अच्छे कपड़े ले लेना। छोटू कितनी कमी हो गई? ये 4,000 रुपए की हो गई। 4,000 रुपए हो गई। एक काम करे 2,000 रुपए में रख लेता, 2,000 रुपए तू भी जेब में रख ले और बेटिया कोई ना कोई एक आधी बकरा आते होगा। बैठ बैठ बैठ। इन लोगों का दो ही कंटेंट है, पहला माँ की तबीयत खराब, दूसरा किसी को चूना लगाना। लाइक और सब्सक्राइब मार के बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना।